हेलो, आप सब अच्छे ही होंगे। आज हम विदाउट कनेक्टर नेकलेस बनाने वाली 0.5 mm वायर लेंगे। जैकोबिट्स का वो दो डोरी के साथ मैंने अटैच पहले से कराया है। ये है 0.5 mm वायर। इसको बीच में से कट कर देंगे। इसके बीचों बीच हम वायर को पास करेंगे। जैकोबिट्स की लाइन में है ना, उसके बीच में से। कुंदन में दोनों दूध वाले होल्स में से पास करके फिर वायर को अच्छे से घुमा लेंगे राउंड राउंड। जैकोबिट्स की लाइन मैंने पहले भर के रेडी रखी है। इसको अच्छे से सुलझा लेंगे। उसमें से 0.5 mm वायर है, उसको अच्छे से समेट के फिर उस साइड के वैसे ही इस साइड भी करेंगे हम। अंदर में से पास करके फिर इसको राउंड राउंड घुमाएंगे और अच्छे से टाइट कर देंगे। ये हो गया है। एक्स्ट्रा पार्ट है उसको काट देंगे और जो बचा है उसको अंदर की ओर घुमा देंगे। पीछे हम एक हेयर वायर है, उसको लेके यूज़ करेंगे। एक कैप लेंगे और लॉक भी लेंगे। गोल्डन कैप लिए मैंने। उसमें से पास करके फिर कैप को पास करेंगे, टाइटली खींचेंगे, फिर लॉक बिट को डालेंगे। लॉक मोती है, उसको अंदर और उसको फिर से वायर डाल के उसका टाइट खींच के फिर उसका लॉक करेंगे हम पकड़ की हेल्प से। बिना कनेक्टर हमने ये नेकलेस रेडी कर दिया है। अपने आप से डोरी बना के एक्स्ट्रा पार्ट है उसको कटर से काट देंगे।
इसका लुक कैसा। इसके नीचे हम हैंग करने वाले हैं ग्लास बीड के, तो इसको लारियादार बोलते हैं। इसमें हमने लॉक बीड डाला है, फिर रेड कलर का ग्लास बीड डाला है। इसको बीच सेंटर वाले पार्ट में कुंदन के होल है ना, जो सेंटर वाला, उसमें हम डाल के फिर 3-4 बार राउंड राउंड घुमा के एक्स्ट्रा पार्ट है उसको निकाल देंगे। ऐसा हम इसमें 3 लगाने वाले हैं और ऊपर 2-2 ऐसे लगाने वाले हैं हम। इससे हमारा नेकलेस पूरा अच्छे से रेडी हो जाएगी। नीचे 3 हैंग कर दिए। ऐसे ही हम ऊपर 2 कुंदन छोटे छोटे, उसमें हम ग्रीन कलर के बीड यूज़ करेंगे सेम प्रोसेस से। आप लोगों को मेरा वीडियो कैसा लग रहा है प्लीज़ मुझे कमेंट ज़रूर करना, ताकि मुझे पता चले आप लोगों को अच्छा लग रहा है कि नहीं। और मेरी इतना प्रमोशन करवाने के लिए आप सबका थैंक यू। देखो ये हमारा प्रीटी सा नेकलेस रेडी हो गया। थैंक यू फॉर वॉचिंग, बाय बाय।